अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही टेस्टी आलू फ्राई की रेसिपी। तो अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले 2 से 3 आलू लिए, इसमें डाला है मैंने सॉल्ट एंड इसे 5 मिनट ऐसे ही फ्राई करके पका लेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे ढक कर। देन इसमें हम थोड़े से स्पाइसेस ऐड करेंगे। इसमें डाला है मैंने लाल मिर्च पाउडर, हल्दी एंड नमक, ब्लैक सॉल्ट डाला है मैंने यहाँ एंड देन ब्लैक पेपर। इसे अच्छे से मिक्स करके 5 से 7 मिनट और पकाएंगे। जब हमारी आलू बिल्कुल गल जाए तो इसमें हम हरा धनिया डालेंगे एंड इसे गार्निश करेंगे। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना एंड मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको रेसिपी कैसी लगी। आप लोग मुझे कमेंट क्यों नहीं करते, ज़रूर मैं अपने साथ रिव्यूज़ शेयर